बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूज़। आज हमारे पास है शार्प की वॉशिंग मशीन जो कि स्पिन पे बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। इसका मॉडल है 814 जो कि स्पिन पे बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो आज हम इसको खोलेंगे और इसके ड्रम के अंदर बैरिंग सील है उसको चेंज करेंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। हम इसको ओपन करेंगे। ठीक है, दो सौ चीज बता दो। चलो आगे हाथ रखिए। एक मिनट हेल्दी नहीं रही हो। सही है भाई। नहीं सही है। वीडियो सामने आने दो। चलो इन्हें उल्टा करके पकड़ो, इन्हें साइड पे रखो, इतने नंबर लाओ, इन्हें उल्टा करके पकड़ो, ड्रम बाहर कटो। चक
सील पहले पहले ऊपर मारे थे सारे भी हर बार और वो बैरिंग का खराब हो जाएगी। तेरे पता नहीं लगेगा, तेरे को तेरे तेरे भेजता है लेकिन असली तो मेरे लागे नहीं चलो यार हम आते हैं कोई चीज कोई कोई क्या क्या मार ये पक्का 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 फिर मैंने साथ तक आ लिया मैं मार दे आले मार नहीं यार मार दे सीधा उल्टा पाया दिया आ गया चल ये छोटा रैचर जिधर खोल लेते थे कहीं स्मार्ट था बैग को हां छोटा है यानी लोड हेलो मैं काला है अरे रखा दे अरे रखा हां सर मैं बकवास लड़ी दे कैमरा आ जाएगा क्या तो आयो